कोड 3600 तैयार करवाए ना, जब हमने एक टेक्निक और डलवाई थी इसके अंदर, मतलब कोई अपनी सेफ्टी खातर, मतलब बच्चों आप स्टार्ट करा तो यो किल्च दबाया बिना ट्रैक्टर स्टार्ट को नहीं हुआ। और मतलब कोई भी बालक है घर में, छोटा बच्चों है, अपनी मर्जी से स्टार्ट कर ले, तो सबसे पहला काम तो यो करवाए कि किल्च दबाया बिना यो स्टार्ट होगा कौन। और दूसरी बात यह है कि ये लो हाई गियर निकाल के ही स्टार्ट होगा, उससे पहले स्टार्ट नहीं होगा। ये दोनों फीचर आपने अपना ट्रैक्टर में लगवा लेना चाहिए, बच्चा की सेफ्टी खातर बहुत ही बढ़िया टेक्निक्स है।